रतनजीत पाटिल। मैं 6वीं कक्षा से पढ़ता हूँ। मुझे ट्रैक्टर में बहुत सारा इंटरेस्ट है और मुझे ट्रैक्टर स्टंट ही पसंद आता है। मैंने बहुत सारा इंटरेस्ट उसमें ले लिया है, इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं जब LKG में था तब मैं ट्रैक्टर को थोड़ा आगे लेता था। फिर मेरे पापा और मेरे अंकल बहुत डांटते थे। तो एक दिन अंकल ने मुझे देखा ऐसे करते हुए। मेरे अंकल बोले तू बहुत कुछ कर सकता है। ग्राउंड पे लेके गए मुझे, फिर थोड़े स्टंट्स की प्रैक्टिस की। कोल्हापुर को इंडिया गॉट टैलेंट का शो था। अंकल बोले तेरे लिए इतना बस है, तू कर सकता है। और मैं ऐसा सोचता हूँ कि सबसे बड़ा ट्रैक्टर स्टंट मास्टर मेरे अंकल ही है। और मैं फ्यूचर में एक ऐसा ट्रैक्टर बनाने वाला हूँ, सेंसर हो और बिना ड्राइवर, मेरा मन जैसा बोलेगा वैसा चलने।